स्पीकर सर, ये चित्र पूरे हिंदुस्तान के दिल में है। पूरा हिंदुस्तान इस चित्र को जानता है, समझता है। एवरीबॉडी नोज दिस इमेज। स्पीकर सर, व्हाई आई गॉट दिस इमेज इज बिकॉज देयर आर सर्टेन आइडियाज इन दिस इमेज दैट वी डिफेंड, दैट द ऑपोजिशन डिफेंड्स। द फर्स्ट आइडिया इन द इमेज दैट वी डिफेंड इज द आइडिया ऑफ कन्फ्रंटिंग आवर फियर, ऑफ नेवर बींग स्केयर्ड। दैट आइडिया इज रिप्रेजेंटेड इन दिस इमेज विच यू आर नॉट अलाउइंग मी टू शो बाय अ स्नेक दैट इज प्लेस्ड राइट नियर द नेक ऑफ शिवजी। द आइडिया बिहाइंड दैट इज नेवर बी स्केयर्ड ऑफ एनीथिंग दैट यू फेस। इन फैक्ट शिवजी प्लेसेस डेथ 1 inch फ्रॉम हिज नेक, एंड दैट इज द स्पिरिट विद विच वी फॉट व्हेन वी वर इन द ऑपोजिशन। फ्रॉम दिस आइडिया ऑफ रेजिस्टिंग वी आर स्टिल इन द ऑपोजिशन। आई नो दैट, एंड आई एम हैप्पी एंड प्राउड टू बी इन द ऑपोजिशन। बिकॉज फॉर अस देर इज मोर देन पावर, देर इज ट्रूथ। फॉर यू देर इज ओनली पावर, दैट इज द ओनली प्लेस यू वॉन्ट टू बी। फॉर अस देर इज ट्रूथ, एंड दिस इज अ सिंबल ऑफ ट्रूथ। सो व्हेन शिवजी प्लेसेस द स्नेक नियर हिज नेक, व्हाट ही इज सेइंग इज आई विल एक्सेप्ट द ट्रूथ एंड आई विल नॉट बैक डाउन फ्रॉम द ट्रूथ, एंड दैट इज व्हाट वी हैव सेड। आफ्टर दैट ए न्यू आइडिया इमर्जेस, एंड ऑफ कोर्स आई कैन नॉट शो शिवजी पिक्चर, बट ऑल ऑफ यू नो इट। बिहाइंड द लेफ्ट शोल्डर ऑफ शिवजी इज द त्रिशूल। नाउ आई वुड लाइक यू टू अंडरस्टैंड दैट देयर इज अ रीजन दैट द त्रिशूल, ए वेपन, हैज बीन प्लेस्ड बिहाइंड द लेफ्ट शोल्डर। द त्रिशूल इज नॉट ए सिंबल ऑफ वायलेंस, इट इज ए सिंबल ऑफ नॉन वायलेंस, एंड दैट इज व्हाई इट इज प्लेस्ड इन अ प्लेस वेयर शिवा कैनॉट रीच इट विद हिज राइट हैंड। इफ इट वॉज अ सिंबल ऑफ वायलेंस, इट वुड हैव बीन हेल्ड इन हिज राइट हैंड लाइक दिस। It is a symbol of non-violence. That is why it is placed behind his left shoulder. When we fought the BJP, we were not violent. When we defended the truth, there was not an ounce of violence in us. Now, there is a third idea, and a very powerful idea that emerges from the idea of truth, courage, and non-violence. And that idea, of course, it is a symbol that many of you hate, but that idea is the Abhay Mudra, the symbol of the Congress Party, which, as you can see, is also in this image. And Jai Mahadev. And what that Rajnath Singh ji is looking very surprised. And what that Abhay Mudra shows, it is the next step of the evolution of the idea of facing the truth, fearlessness, and ahimsa, satya and ahimsa, as Mahatma Gandhi ji used to say. And the Abhay Mudra is the idea that it is not good enough to just keep this internal. It is not good enough to not be scared. It is not good enough to use non-violence. It is also important that you make others not scared, that you help others become fearless, that you help others become non-violent. So in a sense, the Abhay Mudra is a projection from Shivji to the rest of the world about these two ideas. Of course, these two ideas were used by us, all of us, when we fought the British. And they were put forth by Mahatma Gandhi. The Prime Minister, of course, who has a direct connection with God, speaks directly to God. Yes, the Paramatma speaks to Modi ji's Atma directly. Unlike with all humans, we are all biological. We are born, we die,
But the Prime Minister is a non-biological being. And the Prime Minister says Gandhi is dead. And Gandhi was revived by a movie. I mean, can you understand the ignorance that Gandhi is dead and a movie revived the father of the nation? No, Gandhi is not dead. Gandhi is alive. Now, another very interesting thing I noticed. Hanji. That is not your business. It is not none of your business. And there's another thing I noticed, that it is not just one religion that talks about courage. In fact, all our religions talk about courage. So, here is the religion of Islam. आपसे ये अपेक्षा ठीक है, मैं दिखाऊंगा नहीं सर, कैसे करूं? मैं समझाना चाहता हूं, वो समझा नहीं पा रहा हूं। सब समझदार है यहाँ पर, सब चुनकर आते सर, हैं, बात नहीं बन रही, चुनकर भेजा है, मजा नहीं आ रहा है, जनता ने सबको चुनकर भेजा, आप एड्रेस करें। कांग्रेस पार्टी ने शिवजी की फोटो दिखा दी है, गुस्सा हो गए। अब देखिए प्लीज माननीय, प्लीज माननीय सदस्य आप तो इस्लाम में भी कहा गया है, मैं पढ़ता हूँ, एड्रेस इधर करें, ही सेड, एड्रेस इधर करें माननीय सदस्य, हाँ जी सॉरी, इस्लाम में भी लिखा गया है, कुरान में, द प्रॉफेट पीस बी अपॉन हिम सेड, ही गॉड सेड हैव नो फियर, आई एम विद यू हियरिंग एंड सीन। मतलब इस्लाम में भी कहा गया है कि डरना नहीं है, और जब इस्लाम में दुआ मांगी जाती है तो दोनों हाथ से, दाएं हाथ से अभय मुद्रा दिखाई देता है। उसके बाद गुरु नानक जी की ओर चलते हैं, वाहेगुरु जी की फतेह, वाहेगुरु जी का खालसा। जिस धर्म पर आप हर रोज आक्रमण करते हो, गुरु नानक जी जो प्लीज माननीय सदस्य, प्लीज गुरु नानक जी के चित्र में भी हम इनको इस तरीके से पूछते हैं, आप इस तरीके से टेबल पे मत रखो। सर कहाँ रखूँ सर? तरीका ठीक सर, कहाँ रखूँ? यहाँ रख दूँ सर? आप यहाँ मत, यहाँ रख देता हूँ सर। सर गुरु नानक जी के चित्र में भी आपको अभय मुद्रा दिखाई देगा। गुरु नानक जी भी कहते हैं कि डरो मत, डराओ मत। और पंजाब से गुरु नानक जी मक्का तक गए, थाईलैंड तक गए, अफगानिस्तान गए, श्रीलंका गए, किसी से हिंसा नहीं की, अहिंसा की बात की, सत्य की बात की, और किसी को उन्होंने अपनी जिंदगी में नहीं डराया। उसके बाद जीसस क्राइस्ट की इमेज देखिए, उसमें भी आपको अभय मुद्रा दिखाई देगा। जीसस क्राइस्ट की इमेज में भी अभय मुद्रा, डरो मत, डराओ मत। और जीसस क्राइस्ट ने कहा कि अगर आपको कोई थप्पड़ मारता है तो दूसरा गाल दिखा दो। उसके बाद बुद्ध भगवान, अभय मुद्रा। डरो मत, डराओ मत, अहिंसा। मतलब, और अंत में महावीर, डरो मत, डराओ मत, अभय मुद्रा।
मतलब हिंदुस्तान के इतिहास में तीन फाउंडेशनल आइडियाज हैं। मोदी जी ने अपने भाषण में एक दिन कहा कि हिंदुस्तान ने किसी पर आक्रमण नहीं किया, उसका कारण है क्योंकि यह देश अहिंसा का देश है, यह देश डर का देश नहीं है। तो हमारे सारे के सारे महापुरुषों ने अहिंसा की बात की, डर मिटाने की बात की, डरो मत, डराओ मत, डरो मत, डराओ मत। और दूसरी तरफ शिव जी कहते हैं डरो मत, डराओ मत, अभय मुद्रा दिखाते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, त्रिशूल को जमीन में गाड़ देते हैं। और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, असत्य सत्य असत्य। आप हिंदू हो ही नहीं, जस्ट गेट मी दैट पिक्चर ऑफ शिवा, हिंदू धर्म में साफ लिखा है सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए, सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, सत्य से नहीं डरना चाहिए, अहिंसा हमारा प्रतीक है। अभय मुद्रा ऐसे कीजिए, ऐसे कीजिए, अभय मुद्रा।